इसमें कलर के साथ ये सेंट है जो स्ट्राइक पे दे स्ट्राइक वाले हैं, कोई बात नहीं, वो भी लिख के आ जाए। ये ना एक फाइल कवर मंगवा लो 3। हाँ अभी तो एज अपडेट नहीं बनी। हो गया टेस्ट? हाँ स्टैंड के लगा ये भी कर दीजिए आज की डेट में। अटेंडेंस वालों को भी कर दीजिए, बजट से मैं बात करेंगे। वाई में क्या क्या है कुछ जानकारी? जी आज नगर परिषद कार्यालय में सीएम क्लाइंट की टीम वो अपना रूटीन चेकिंग के लिए वो लोग आए हैं। लगभग 10-10:30 के समय वो लोग ऑफिस और उन्होंने रूटीन जितनी ब्रांच वाइज जितने भी यहाँ पे ऑफिसर ऑफिशियल रिक्रूटेड है उनके अटेंडेंस से लेकर और ब्रांच वाइज जितने भी वर्क्स असाइंड है सभी को ब्रांच वाइज अपना जो अपडेट है डिपेंडेंसी क्या है, किसको क्या काम दिया गया, रोस्टर सिस्टम क्या है और किसी के रिगार्डिंग कोई कंप्लेंट्स नहीं है, इस तरह की चीज़ें होंगी। चेकिंग गोइंग होगा, उनको जो भी डॉक्यूमेंट्स या जो रिपोर्ट है उनको प्रोवाइड किया। तो कुछ कर्मचारी गैरहाजिर भी मिले हैं? जी कुछ कर्मचारी जो समय पर नहीं आए थे उनकी एब्सेंट मार्क कर दी गई थी कार्यालय के द्वारा और उन्होंने वो चीज़ रिपोर्ट की। तो कितने लगभग कर्मचारी होंगे? लगभग 16-17 कर्मचारी ऐसे हैं जो कि एब्सेंट थे, जो कि समय पर कार्यालय में नहीं आए थे। हड़ताल पे थी कर्मचारी। हड़ताल का ऑफिशियली कोई ऐसा वो नहीं है, जो लोग गए हैं वो अनऑफिशियली गए, तो ऑफिस से कोई परमिशन